ਉਹ ਕੁੜੀ ਸਾਡੀ 16 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ਾਲमा तू तो सिखा दे वेले दा। रिश्ता मेरा देखने के लिए घर वाले गए। लड़की की वालदा माजिदा ने मुझे देखा और मुझे देखते ही एक शेर अर्ज फरमाया कि कोई छिलका केले दा, कोई छिलका केले दा। और कुड़ी साड़ी 16 साला दी ज़ालिमा तू तो सिखा दे वेले दा। रिश्ता मेरा देखने के लिए घर वाले गए। लड़की की वालदा माजिदा ने मुझे देखा और मुझे देखते ही एक शेर अर्ज फरमाया कि कोई छिलका केले दा, कोई छिलका केले दा। और कुड़ी साड़ी 16 साला दी ज़ालिमा तू तो सिखा दे वेले दा।